This is Dr. Reni Meglani, a homeopathic physician. क्या आपको बहुत कमज़ोरी रहती है? आंखें खोलने का मन ही नहीं करता, चक्कर आते हैं, आंखों के आगे अंधेरा भी आ जाता है. दिस कुड बी हाइपोटेंशन. हाइपोटेंशन यानी कि लो ब्लड प्रेशर. जब हमारा ब्लड प्रेशर 90-60 के नीचे चला जाता है तो इसको हाइपोटेंशन कहते हैं. हमारे शरीर में पानी की कमी से होता है, सॉल्ट इंटेक कम होता है, इरेग्युलर डाइट से होता है, बहुत लेट तक खाना नहीं खाते हम तब भी हो जाता है, कुछ हार्ट प्रॉब्लम्स हैं एंड मेनी मोर. होम्योपैथिक offers a quick relief into all these symptoms and makes you healthy. So if you are suffering, we are there.